हाय फ्रेंड्स, आज मैं जो आपको बताने जा रही हूँ वह है खांसी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद नुस्खा है। मैं अपनी पूरी फैमिली को जब खांसी होती है तो यही मेडिसिन बना के देती हूँ और उनको ये असर भी करता है। इसीलिए किसी के कहने पर मैं आज आपके साथ ये शेयर करने जा रही हूँ। सो देखिए कि अपन कैसे बनाते हैं इसको। सबसे पहले हम कढ़ाई को पूरी तरीके से गरम करेंगे। कढ़ाई को पूरा हीट होने देना है। इसके अंदर अपने को घी तेल कुछ भी ऐड नहीं करना है। ठीक है फ्रेंड्स? ओके, जब तक ये कढ़ाई पूरी तरीके से गरम हो रही है तब तक मैं आपको बताती हूँ इसमें अपने को क्या क्या चाहिए। देखिए, सबसे पहले अपने को चाहिए जीरा, 1 कप पानी, नमक, हल्दी, एक स्ट्रेनर। अब जब जीरा ये कढ़ाई जब पूरी तरीके से गर्म हो जाएगी तब हम इसमें 1 चम्मच जीरा डालेंगे। ठीक है, अब इस जीरे को धीरे धीरे हिलाते रहना है। देखिए फ्रेंड्स, इसमें क्रैकल्स आने चालू हो गए हैं, ये चढ़ बजने लगा है। जब ये हल्का हल्का लाल हो जाएगा, इसमें जैसे चढ़ की आवाज़ जैसे ज़्यादा तेज आने लगेगी, तब हम इसमें 1 कप पानी ऐड करेंगे। ध्यान रहे फ्रेंड्स, जीरे को ज़्यादा काला नहीं करना है। इसके बाद हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और 1 कप पानी इसमें ऐड करेंगे। ठीक है, उसके बाद अपने को गैस का फ्लेम ऑन नहीं करना है। जब इसके पानी के जो बबल्स हैं वो धीरे धीरे कम हो जाए तब इस पानी को हम फिर से उसी कप में छान लेंगे। देखिए, मैंने इसको इसमें छान लिया है। अब इसका कलर आप देखिए एकदम लेमन टी जैसा लग रहा है। ठीक है, अब इसमें हम पिंच ऑफ हल्दी, टर्मरिक और पिंच ऑफ नमक ऐड करेंगे। ठीक है, अब इसे अच्छी तरीके से हिला लेंगे। अभी ये बहुत ज़्यादा गर्म है, 2 मिनट इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसके बाद इसे पी लेंगे। हम इसे बच्चे, बड़ों, बुजुर्ग सबको दे सकते हैं। बच्चों को इससे थोड़ा कम दें, 1/2 कप से थोड़ा कम, और बड़े 1 कप ले सकते हैं। इसे हमें दिन में 3 बार लेना है, सुबह, दोपहर और रात को सोते समय। खाना खा के सोने के टाइम में पी के सो जाएंगे इसको। और ध्यान रहे फ्रेंड्स, इसके ऊपर पानी नहीं पीना है और इसको कंटिन्यू, इसका जो चेन है 3-4 दिन का कंटिन्यू करना है। हमें एक दिन भी ब्रेक नहीं करना है। अगर आप बीच में ब्रेक करोगे तो ये असर नहीं करेगा। अगर आप इसको कंटिन्यू करते हो तो आपकी खांसी तुरंत चली जाएगी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। इसीलिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स, ये मेरा सबसे पहला वीडियो है। प्लीज़ अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसको शेयर, कमेंट्स भी लिखिएगा जो अगर मेरी इसमें कुछ गलतियां हो तो, और इसको सब्सक्राइब करना तो प्लीज़ फ्रेंड्स भूलना मत। थैंक यू फ्रेंड्स, बाय।